मिला तो मुझे ऐसा लगता था जैसे मेरी सारी दुनिया में गीतों के रुत और रंगों की बरखा है, खुशबू की आंधी है, महकी हुई सी अब सारी फिजाएं, बहकी हुई सी अब सारी हवाएं, खोई हुई सी अब सारी दिशाएं, बदली हुई सी अब सारी अदाएं हैं, जागी उमंगे धड़क रहा है दिल, सांसों में तूफान, होठों पे रंग में, आंखों में सपने हैं, सपनों में बीते हुए सारे वो लम्हे। जब कोई आया था नजर बिछाया था, दिल में समाया था, कैसे मैं बताऊं तुम्हें कैसा उसे पाया था, प्यार से चेहरे पे बिखरी जो जुल्फे, तो ऐसा लगता था जैसे कोहरे के पीछे एक ओस में धुला हुआ फूल खिलाए, जैसे बादल में एक चांद छुपाए और झांक रहा है, जैसे रात के पर्दे में एक सवेरा है। रोशन रोशन आंखों में सपनों का सागर, जिसमें प्रेम सितारों की चादर जैसे झलक रही